नए भारत का नया सपना जो किसानों के लिए एक नई तकनीक लेकर आएगा ये क्रांतिकारी तकनीक जो पूरा देश बदल रहा है ये तकनीक से हजारों लाखों करोड़ों बेरोजगार युवाओं को रोजगार मिलेगा किसानों को एक नई तकनीक के जरिए एक नया उत्पादन का जरिया मिलेगा एआई तकनीक जो भारत में पहली बार आ रहा है और इस तकनीक को जो भारत में ला रहा है जिसका सबसे बड़ा योगदान है वह स्वयं हमारे साथ है हालांकि वो किसी पहचान की मोहताज नहीं लेकिन बहुत बड़ा बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है एग्री पायलट प्रोजेक्ट है और सबसे बड़ा इन्वॉल्वमेंट जिनका है वो एन लीडर एन सी पी प्रेसिडेंट श्री शरद पवार जी हमारे साथ है लोकमत से एक्सक्लूसिव बातचीत करने के लिए सर सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत स्वागत लोकमत में आ, एक नया तकनीक है ए आई एग्री पायलट ये जो प्रोजेक्ट है वो भारत में पहली बार आ रहा है आपका बड़ा योगदान है इसमें <laughs> क्या बताएंगे किसानों को रोज़गार मिलेगा नई तकनीक भारत में आएगी मैं पहले ये देखना होगा आज से देश किसानों की स्थिति क्या है ये सच है एक जाना ऐसा था कि हम इस देश की हमें इसकी समस्या हल करने के लिए देश के बाहर के अन्य देशों की मदद हम लेते थे मुझे याद है कि टू थाउजेंड फोर में मेरे पास देश के एग्रीकल्चर की जिम्मेदारी आ गई मैंने सफल दी गई राष्ट्रपति भवन में और आने के बाद मेरे पास दिफार्टमेंट की पहली फाइल आ गई कि जैसे वे हाउस जो अनाज का स्टॉक है ये सिचुएशन अच्छी नहीं है खाली तीस चालीस दिन का अनाज है इतनी वजह आबादी जिस देश की है वहाँ ऐसी स्थिति ठीक नहीं है और इसलिए इम्पोर्ट करने के लिए इजाज़त दे दो ये फोरजल ऑफिसर का निर्फाज था और ये इंफॉर्ज चाहे ब्राजील से बीच हो अमेरिका से हो या ऑस्ट्रेलिया से हो कई अन्य देशों से चावल हो इस तरीके या इेबल ऑयल हो ये इंफॉर्ज करने के लिए फफल था मुझे मेरा दुख लगा कि हम हमेशा कहते ये कृषि प्रधान देश है खेती पर निर्भर रहने वाला देश है खेती की समस्या हल करने वाला देश है और इस देश को लोगों को भूख की समस्या हल करने के लिए विदेश आना जाना पड़ता ये बात ठीक है और इसे हमने एक चैलेंज का स्वीकार किया कि हमें एग्रीकल्चर में परिवर्तन करना है अगर परिवर्तन करना हो तो एक प्रोडक्टिवीफ इंफ्रनी चाहिए जो आजकल का एग्रीकल्चर फिनेंशियली लिए, लिए वहाँ नहीं है इसे कैसे सुधार कर सकते हैं इस पर ध्यान देना होगा नई टेक्नोलॉजी फैलानी पड़ेगी नया सी इसके बारे में सोचना होगा बिल्कुल क्योंकि आपने कहा कि भारत कृषि प्रधान देश है लेकिन कई समस्याओं से आज भी जूझ रहा है अब भारत में आज भी किसानों को लेकर कई समस्याएं हैं। सुसाइड की बात अगर हम करें सबसे ज्यादा रेट भारत में है इस दौरान तो इस नई तकनीक को आप कैसे देखते हैं साथ ही में भारत कृषि प्रधान देश होने के बावजूद आज भी किसान अनेक समस्याओं से जूझ रहे हैं इसको आप कैसे देखनी टेक्नोलॉजी है वे इससे पहले दूसरे इश्यूज़ को नज़रअंदाज नहीं कर सकते दूसरे इश्यूज़ में ये हो सकता है कि तो इस देश के इतने जो आबादी है इनमें से कितने परसेंट लोग खेती में रहेंगे मुझे याद है कि नाइनटीन फोर्टी सेवन में हिंदुस्तान को आज़ादी मिली है तब देश की आबादी थर्टी फाइव करोड़ की थी और थर्टी फाइव करोड़ में अस्सी परसेंट लोग खेती करते थे थर्टी फाइव करोड़ आबादी इसमें अस्सी परसेंट लोग खेती ये स्थिति खेती की थी आज क्या स्थिति हो गई आज हमारी एक सौ तेरह करोड़ के ऊपर आबादी हो गई और फिफ्टी एट टू सिक्सटी परसेंट लोग खेती करते खेती पर काम करने वाले लोगों की फैसल चीज दुगाना से ज़्यादा हो गया जमीन नहीं मिल रही लोग गिर रहे अब ये जमीन जा रही कहाँ नहीं रास्ते बन रहे हैं हाईवे बन रहे हैं फैक्ट्रीज बन रही है रेलगाड़ी बन रही है इरीगेशन की खुदी बन रहे, रहे, रहे हैं ये कहाँ बनेंगे ये सब जमीन खरीदेंगे तो और इसे खेती की जमीन अन्य कार्यों के लिए डाइवर्ट हो गई तो तो है जमीन कम रही है मगर पैंतीस करोड़ जो आबादी से भारतीय सेवन में जब एक सौ पंद्रह करोड़ के आकर रहते हैं यानी दुगुना से ज़्यादा लोग खेती पर निर्भर करने लगे और इसलिए यह समस्या दूसरी पैदा हो गई ये समस्या से हल करना हो तो हमें तीर्थी बढ़ाने के लिए जो कुछ कर सकते हैं वो करना चाहिए और वो काम हमने शुरू किया आपने ऑलरेडी शुरू कर लिया है काम आप आपकी छवि जो है किसानों के लिए खास तौर पर भगवान मानते हैं आपको किसान और बारामती का चेहरा आपने पिछले दो सालों में बदल दिया है टेक्नोलॉजी के जरिए तो क्या नई तकनीक वहाँ पर बारामती में लेकर आए जहाँ पे किसान खाना की आपसे बहुत खुश नजर आते हैं वही बात है कि टेक्नोलॉजी एक क्टर यह वो कैसे बढ़ाएंगे इस पर ध्यान देना होगा और इसके लिए हमने ज़्यादा ध्यान दे दिया देश में ले महाराष्ट्र में ले लिया से ले लिया और इससे प्रोडक्टिविटी बढ़ाई आज जो हिंदुस्तान टू थाउजेंड फोर में इम्फोर की बात करता था वही हिंदुस्तान आज हम गेहूँ का सेक्टर लेंगे तो इंडिया इज द सेकेंड लार्जेस्ट कंट्री इन द वर्ल्ड हु कैन फ्रूस विंडिया इज द लार्जेस्ट फ्र कंट्री इन द वर्ल्ड दस इज राइस इंडिया इज द सेकेंड लार्जेस्ट कंट्री इन द वर्ल्ड विथ फूविज हॉर्टिकल्चर फूज ऐसी कई बातें हैं कई बातें हो गई मगर इसके साथ साथ टेक्नोलॉजी और आठ टेक्नोलॉजी में हम देखते हैं कि हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इसकी मदद कैसे ले सकते हैं mm -hmm. इसकी मदद तो हम ऐसे ले सकते हैं कि जिससे प्रोडक्टिविटी कैसी जाएगी आज कई जैसा साइंस हो कई ऐसे सकते हैं कि वहाँ ज़्यादा ध्यान देना होगा इससे प्रोडक्शन बढ़ाना होगा और हाँ इस लाइफ पर जा रहे जहाँ तक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बात है मुझे पूरा लगता है कि आज ऐसा इसकी शुरुआत है आगे छः सात सालों में आठ सालों में हम ये नज़रअंदाज नहीं कर सकेंगे जो नज़रअंदाज करें करेंगे वो खींचे रहेंगे और इसीलिए इसका दर्ज ज़्यादा से ज़्यादा फायदा हम कैसे ले सकते हैं तो किसान तक कैसे पहुँच सकते हैं और प्रोडक्टी बढ़ाने के लिए इसकी मदद कैसे ले सकते हैं इस पर हमें ध्यान देना होगा वो प्रोसेस अभी ये देश में शुरू हो गई है भारत सरकार भी आजकल इस इश्यू तो को इम्फोर्टेंस दे रहा है और मुझे विश्वास है आज पूरी तैयारी नहीं है मगर तो ये तैयारी की प्रोसेस शुरू हो गई है और आगे पाँच साल में तो पूरी हो जाएगी और नक्शा मिलेगा। ऑक्सफर्ड और माइक्रोसॉफ्ट के साथ नए तकनीक और मतलब फ्यूचर फार्मिंग के कंसेप्ट को लेकर आपने काम शुरू किया हुआ है uh, क्या बताएँगे इसके बारे में या माइक्रोसॉफ्ट ये ऑर्गेनाइजेशन ऐसी है जिन्होंने इस सेक्टर में बहुत योगदान दिया।, uh -huh. दिया है जिन्होंने योगदान दिया है जिनका एक्सपीरियंस है इनकी मदद करेंगे तो हमारा फीस बढ़ जाएगा हमें दस साल लगेंगे तो शायद इनकी मदद से हम चार साल छः साल में इनसे कामयाब हो सकते हैं और इसलिए हमने इन लोगों की मदद करेगी इनके स्पर्ट को बुलाया इनके नेक्शर्स रखे इनके शॉर्स प्रोसेस किए शॉर्स प्रोसेस किसानों की या गाँव के लड़के को इंकरेज किया कि ये दूसरे से हम शामिल हो जाए और अपनी खुदाई उस डेक्शन से करें इसकी शुरुआत की है और मुझे खुशी है नई अच्छी तरह से बिल्कुल सर दे देखा जा रहा है गांव से लोग माइग्रेट होकर खासतौर पर यूथ बिकॉज उन्हें वहां पर एम्प्लॉयमेंट नजर नहीं आता है जो आज तक के खेती करते आ रहा है उनका बैकग्राउंड या उनका परिवार लेकिन यूथ आज का जो है वो खेती करना नहीं चाहता है बिकॉज उन्हें आइडिया ही नहीं है कि आज क्या कुछ नए तकनीक के साथ खेती में उत्पादन किया जा सकता है ऐसे जो माइग्रेंट्स है या जो आज भी खेती छोड़कर या अपना गांव छोड़कर शहर की तरफ स्थानांतरित हो रहे हैं कैसा देखते हैं आप इसको है कि मैंने जो तो शुरू भी क्या लैंड लैंड होल्डिंग इसी है जी पॉपुलेशन वर् लैंड होल्डिंग का भव है लैंड होल्डिंग जब कब होता है तब इससे प्रोडक्टिविटी एंड टोटल प्रोडक्शन इस पर गुरा असर होता है mm -hmm. और इसलिए हम हमेशा कहते हैं कि घर में दो बच्चे हो हो सकता है तो एक ही रास्ता खेती करने के लिए गांव में रहना चाहिए mm -hmm. और दूसरा रास्ता दुनिया में कहीं भी जाइए कौन सा सेक्टर जिसमें उसको दिलचस्पी है वहाँ mm -hmm. जाइए और वहाँ काम करने की सकता है इससे ज़मीन पर लैंड पर जो दबाव है फेशर है वो कम हो जाएगा और एग्रीकल्चर फॉर प्रोहेबल होने के लिए मदद होगी ये एक बात बार तो तो साथ साथ टेक्नोलॉजी इसका स्वीकार करके आगे काम करने के लिए नवजान ध्यान देगा तो इससे जैसे अनाथ की समस्या हल हाँ हो जाएगी उस परिवार की स्थिति में सुधार हो जाएगा आज खेती या गाँव खरीद कर नौजवान लोग अन्य जगह पर जाने के लिए तैयार है इसमें कोई ज़्यादा नुकसान नहीं है जाइए मगर कुछ ना कुछ करिए जी। और कर, कहीं भी करने की तैयारी आप रखेंगे तो मुझे पूरा भरोसा है कि इसमें सुधार हो जाएगा आप देखिए कि पंजाब ऐसा से आज पंजाब के लोग वहाँ अच्छी खेती करते हैं वैसे आप हिमांच्रिया में जाएंगे कैनला में वहाँ आपको सीख मिलेगी आप ऑस्ट्रेलिया में जाएंगे वहाँ आपको सीख कम्युनिटी मिलेगी इंग्लैंड में आपको सीख कम्युनिटी मिलेगी क्योंकि इन लोगों ने ऐसा किया है कि खेती का फैसला कम करना एक हो जाए का से खेती करना और दूसरा दुनिया में कहीं भी जाकर मेहनत करने की तैयारी करेंगे तो इससे खेती वायु हो जाएगी और अन्य शहरों में देशों में जाकर मेहनत करने की तैयारी रखी तो इनकी पर्सनल जो समस्या है वह हल करने के लिए इसमें कामयाब होगी होगी किसान आज भी परेशान है ख़ासतौर पर मराठवाड़ा और विदर्भ की अगर हम बात करें आ, सरकार को इस पर ज्यादा काम करने की जरूरत है महाराष्ट्र में ऐसा लगता है कि आपको देश में एक समस्या है अभी फैसिल ज्यादा है अब किसानों तो के आसपास जी अगर क्यों करते हैं एग्रीकल्चर जब वाई बीजी जाती है, है।, है। दूसरा बैंकों से या प्राइवेट जो, जो साहूकार है इनसे जो कर्जा लेते हैं पैसे लेते और वापिस करने की जब ताकत होती नहीं और जब चाहे फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन हो या मनी लेंडर हो जब उनके घर में जाकर उनके ऑप्शन करने की बात करते हैं तो हमेशा लगता है किसानों को इसमें मेरी लज्जत है गांव में पता लगेगा कि मेरी प्रॉपर्टी हो मेरा घर का सामान दो। इसका हो इसका कल ऑप्शन होने वाला है ये ऑप्शन से मेरे गांव में इज्जत नहीं है और इसीलिए कभी कभी लोग आत्महत्या तक जाने के लिए कदम उठाते हैं ये बात अच्छी नहीं है मगर हम ये नजरअंदाज नहीं कर सकते ये बात होती है और ये करना हो तो इसका इनकम सोर्स बदलने की आवश्यकता है खेती का प्रेशर कम करने की आवश्यकता है नई टेक्नोलॉजी का स्वीकार करने की आवश्यकता है तो ही इसका उसमें कुछ सोल्यूशन मिलेगा और भारत सरकार हो या नहीं इस पर ज़्यादा ध्यान देन देने की आवश्यकता है जब मेरे पास एग्रीकल्चर था तब तो जब मेरे सामने ऐसी बात आ गई कि कुछ किसानों ने आत्महत्या की मुझे तो याद है कि डॉक्टर मनमोहन सिंह शाह मिनिस्टर थे मैं एग्रीकल्चर मिनिस्टर था मैंने डॉक्टर साहब को ये कहा कि नागपुर के पास वर्धा डिस्ट्रिक्ट डिस्ट्रिक्ट वहाँ कुछ आत्माहत्या हुई है हम दिल्ली में बैठकर इसमें रास्ता नहीं निकलेगा ये तो बिल्कुल हो हुए जाइए जिस हजार में हुए वहाँ जाकर बात करिए हमने जाकर बातें की और फ़सा लगा उनके ऊपर लैंकों की राजनीति का बोझ था mm. वो देने की ताकत उनकी नहीं थी और इसीलिए वो आत्महत्या के रस्ते को जाने के लिए गलत कदम उन्होंने उठाया ये सब हम दो नजर में देखने के बाद दिल्ली में जाकर हमने फाइनल देखने में लिया सेवेंटी टू थाउजेंड क्रोध किसानों का जो तो लोन था mm. वह हमने माफ़ किया और mm. इनका प्रेसर कम किया इससे नया लोन मिलने की ताकत उनको मौका उनको मिल गया mm -hmm. नया लोन मिलने के बाद इन्वेस्टमेंट ज़्यादा करने की ताकत उनकी हो गई प्रोडक्ट खुशी बन गई और इससे ही आज चाहे रेहू हो चाहे चावल हो चाहे सीरियो हो इसमें आज देश की यह आवश्यकता है पूरी तो करने के लिए कामयाबी बिल्कुल एक आखिरी सवाल करना चाहूंगी, नए साल का नया तोहफा 18 जनवरी को आप देशवासियों को देना चाहते हैं शायद इस तोहफे से इस सरप्राइज से जो कृषि क्षेत्र है उसमें कई बदलाव आने की संभावनाएं अभी से दिख रही है क्या तोहफा है क्या सरप्राइज है आप स्वयं बताए तो हमें बेहतर कि हमारी कोशिश ये रहेगी कि किसानों के सर रोज़ जो हो जाए वो तो कम कर का जो पैदावारी करता है उससे अच्छा चीज कैसा मिलेगा इस पर ध्यान देने से ये तो अच्छा है ये तो करना ही होगा मगर अभी टेक्नोलॉजी का बज है दुनिया टेक्नोलॉजी के फील्ड में आगे जा रही है जैसे मैंने कहा कि आशी से इंफेंशन हो या और कुछ कई नई टेक्नोलॉजी आए हैं है ये टेक्नोलॉजी नई फिजिकल गांव गांव से कैसे खर्च करने के लिए क्या करने की आवश्यकता है इस पर ध्यान देगी सरकार अपना काम करेगी वो तो अपना काम के लिए उनका अधिकार तो है इसमें कोई हम विकास नहीं जाएंगे मगर जिसमें खेती के क्षेत्र दिलचस्प है ऐसे मेरे जैसे लोग दिलचस्पी है ऐसे लोगों ने किसानों में जाकर ये जो तो नया टेक्नोलॉजी का रास्ता खुला हो रहा है वहाँ तक पहुँचाना वो आप इसका स्वीकार कर सकते हैं ये उनके उनको बताना और उनको इसमें शामिल करने के लिए कोशिश करना आज ये काम हम करेंगे तो मुझे खुदा विश्वास है कि नया साल एक नई रोशनी किसानों के जीवन में जाएगी और इस काम के लिए हम चाहे वो नहीं बिल्कुल बहुत बहुत शुक्रिया तो नया साल किसानों के लिए नई रोशनी लाएगा ऐसा विश्वास शरद पवार जी ने है बिकॉज आने वाले 18 जनवरी को देशवासियों को एक बहुत बड़ा तोहफा मिलने जा रहा है उसका इंतजार आपको 18 तारीख तक करना होगा लेकिन वो क्या है उसके बाद किसानों के जीवन में जो समस्याएं हैं कितनी हद तक हल होगी और ख़ासतौर पर कृषि जो क्षेत्र है उसको क्या कुछ नया तोहफा मिलेगा यह आने वाला समय बता पाएगा सुरभिशिर शिरपुरकर लोकमत बारामती